अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इस वक्त न्यू कैसल में एयरपोर्ट पे, और ये प्राइवेट एयरपोर्ट के प्लेस में है। इस जगह यहाँ पे नॉर्थ, क्या नाम है इसका जगह का, हाँ जी, नॉर्थम्ब्रिया हेलीकॉप्टर एक कंपनी है। यहाँ से हेलीकॉप्टर की राइड के लिए आया है नॉर्थ। ये न्यू कैसल में एक दिन गुजारना है, तो इस दिन में कुछ एक्टिविटीज़ करनी है। सो 3 से 4 एक्टिविटी करेंगे जो आपके साथ शेयर करूँगा। नॉर्थम्ब्रिया हेलीकॉप्टर इसकी राइड के लिए बस अभी हम रेडी हैं। हमारा हेलीकॉप्टर आता ही होगा और फिर हम उसमें सवार होंगे। मैं हूँ और मेरे साथ भी, मैं नहीं हूँ, मेरे साथ फैसल साहब हैं। फैसल साहब, क्या कहेंगे इस एक्सपीरियंस के बारे में? कैसा एक्सपीरियंस होने वाला है? देखिए, अपना अच्छा एक्सपीरियंस रहेगा। देखो आगे जैसे कैसा। इसी तरह तकरीबन 1 घंटा इंतज़ार के बाद हमारी बारी आ चुकी थी और हमारा हेलीकॉप्टर, हम उसको आते हुए देख रहे थे। तो हम इंस्ट्रक्शंस वगैरह सारी ले चुके थे, तो अब बस सिर्फ क्यू में थे और अपनी बारी का इंतज़ार कर रहे थे। और साथ में ही हेलीकॉप्टर में फ्यूल की रीफिलिंग हुई, तो रेडी टू गो। हेलीकॉप्टर में बोर्डिंग से पहले एक लंबा चौड़ा प्रोसीजर था। एक फार्म शाम फिल किया था और साथ में एक लंबी चौड़ी इंस्ट्रक्शन दी गई थी, और बोर्डिंग से पहले हमारी पिक्चर्स भी ली गई। इट्स ऑल अबाउट सेफ्टी पर्पस। एक अजीब सी फीलिंग थी, डर भी लग रहा था, और मैं चूँकि बैठा भी फ्रंट सीट पे था, तो पायलट भी मेरे साथ ही था। और कुछ ही देर में हम न्यू कैसल की हवाओं में और ऊपर से हम पूरे शहर को देख सकते थे। एक अमेजिंग एक्सपीरियंस था जो कि मेरे कैमरे ने रिकॉर्ड किया और आपको दिखा रहा हूँ। So thank you very much for watching the video, and if you really like the video, so like the video and subscribe my channel and share with your friends. Thank you. See you in other videos. Bye bye.